हेलो गाइस, देखिए आज हमने भी काफ़ी मेहनत करने के बाद एक हाथ से रूबीस क्यूब बनाना सीखे गए हैं। अब हम आपको एक हाथ से रूबीस क्यूब बनाना दिखाते हैं। देखिए गाइस, हम वीडियो में बने रहिए आप। गाइस सब्सक्राइब भी तो करो मेरे यूट्यूब चैनल को। गाइस, शायद हमने एक हाथ से रूबीस क्यूब सॉल्व करना भी सीख ही गए हैं। वो शायद अब बनने वाला है। अब एक हाथ से थोड़ा सा टाइम लगा हम लोगों को, लेकिन फिर भी हम लोगों ने एक हाथ से रूबीस क्यूब बना ही दिया। और ये लास्ट लेयर इसकी बाकी थी, अब ये भी बना ही गया शायद। और ये एक हाथ से रूबीस क्यूब बनाना भी कंप्लीट हो गया गाइस। थैंक यू माय यूट्यूब फैमिली। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।